for our Taleema lectures. I'm going to pass it on to Shabazz Saab, who will introduce and start off with Tilawat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. आज के प्रोग्राम का आगाज तलावत कुरान करीम से करते हैं। मैं रबी से सलाहुद्दीन साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि कुरान करीम की तलावत करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يقولون ربنا هب لنا رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا أُولَئِكَ يُجْزَوْنَ الْغُرْفَةَ بِمَا صَبَرُوا وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما جن آیات کی میں نے ابھی تلاوت کی ہے یہ سورۃ الفرقان کی آیات 75-78 ہیں۔ ان کا اردو ترجمہ ہے، اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا، بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ اور وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب، ہمیں اپنے جیون ساتھیوں اور اپنے اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کر اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے، یہی وہ لوگ ہیں جنہیں اس باعث کہ انہوں نے صبر کیا بالا خانے بطور جزا دیے جائیں گے اور وہاں ان کا خیر مقدم کیا جائے گا اور سلام پہنچائے جائیں گے، وہ ہمیشہ ان میں رہنے والے ہوں گے، وہ کیا ہی اچھی ہیں عارضی ٹھکانے کے طور پر بھی اور مستقل ٹھکانے کے طور پر بھی۔ تو کہہ دے کہ اگر تمہاری دعا نہ ہوتی تو میرا رب تمہاری کوئی پرواہ نہ کرتا، بس تم اسے جھٹلا چکے ہو سو ضرور اس کا وبال تم سے چمٹ جانے والا ہے۔ جزاک اللہ ربی صاحب۔ خدا تعالیٰ کے فضل سے شعبہ تعلیم یو کے کو رمضان کے بعد آج سے دوبارہ ہفتہ وار لیکچر کروانے کی توفیق مل رہی ہے۔ آج کے ہمارے معزز مہمان مکرم رانا مشہود احمد صاحب ربی سلسلہ اور جنرل سیکرٹری یو کے ہیں۔ رانا صاحب نے 1988 میں جامعہ روہ سے اپنی تعلیم مکمل کی، 8 سال پاکستان میں رہے اور 3 سال گیمبیا میں، اور پچھلے 11 سال سے یو کے میں خدمت کی توفیق پا رہے ہیں۔ آج کے ہمارے لیکچر کا عنوان تربیت اولاد اور ہماری ذمہ داریاں ہیں۔ میں رانا صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اس لیکچر کو فرمائیں، شروع کریں۔ جزاک اللہ۔ اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، انما اموالكم واولادكم فتنه والله عنده اجر عظيم۔ یہ سورۃ تغابن کی آیت نمبر 16 ہے، جس کا ترجمہ ہے تمہارے اموال اور تمہاری اولاد محض آزمائش ہیں اور وہ اللہ ہی ہے جس کے پاس بہت بڑا اجر ہے۔ گویا اللہ تعالیٰ انسان کو آزماتا ہے، کبھی انعامات عطا فرما کر اور کبھی انعامات سے محروم کر کے۔ اسی لیے ایک دوسری جگہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ۔
سورہ ابراہیم آیت 8، جس کا ترجمہ ہے کہ اگر تم خدا تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ نعمتوں میں بڑھاؤں گا، اور اگر ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بڑا سخت ہے۔ تو اس میں خدا تعالیٰ نے خوشخبری دی ہے پہلے کہ کوئی بھی نعمت جو میں دیتا ہوں اس کی شکر گزاری جو ہے وہ جو لوگ کریں گے وہ خدا تعالیٰ کے فضلوں کے وارث بنیں گے۔ ورنہ بعض اوقات خدا تعالیٰ کی نعمتیں پا کر بعض لوگ خدا تعالیٰ کی ناراضگی مول لے لیتے ہیں، اور بعض اوقات نعمت یا خدا کے فضلوں کی محرومی بھی اگر لوگ خدا تعالیٰ پہ توکل نہیں کرنے والے تو وہ بھی خدا کی ناراضگی کا باعث بن جاتا ہے۔ اسی طرح اولاد جیسی نعمت کی شکر گزاری یہ ہے کہ انسان خود بھی اپنی اصلاح کرے، تقویٰ کی راہوں پر چلتے ہوئے اولاد کی اچھی تربیت کے لیے کوشش اور دعا کرتا رہے، کیونکہ یہ اتنا بڑا انعام ہے تو اس کی شکر گزاری۔ ہاں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نعمتوں کی شکر گزاری کے متعلق یہ فرمایا ہے کہ جب ایک دفعہ آن صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کرتے کرتے جب پاؤں میں ورم ہو گیا تو آپ کی بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، آپ کتنی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ جب خدا نے سب کچھ آپ کو معاف کر دیا، اپنے آپ پر اتنی نعمتوں کی انتہا کر دی ہے، تو پھر اتنی اپنے آپ پہ اتنی کیوں سختی کرتے ہیں، کیوں اتنی عبادت کرتے ہیں؟ تو آن صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ، افلا کون عبدن شکورا، کہ کیا میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ گویا شکر گزاری اگر کسی نے کرنی ہے نعمتوں کی تو خدا تعالیٰ کی عبادت کرنی ہے، خدا کے آگے جھکنا ہے، خدا تعالیٰ کی ناراضگی سے بچنا ہے، اور تقویٰ کی راہوں پر چلنے کی کوشش کرنی ہے۔ تربیت اولاد دراصل پیدائش سے پہلے شروع ہو جاتی ہے، یعنی آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو جب نکاح ہوتا ہے اس وقت سے یہ معاملہ شروع کر دیا، اور یہ جو آیات کا انتخاب ہے اس وقت نکاح کے وقت، اس میں بار بار تقویٰ کی طرف توجہ دلائی گئی ہے کہ نیا سفر شروع کرنے والے ہو، اگر تقویٰ کی راہوں پر چلتے ہوئے یہ سفر شروع گزرو گے سفر سے تو خطرات سے بھی بچ جاؤ گے اور کامیاب، اور جو تمہیں اللہ تعالیٰ انعامات دے گا اولاد کی صورت میں اس کی تربیت بھی تقویٰ کو سامنے رکھتے ہوئے کرو گے اور وہ متقی بنیں گے تو پھر تم کامیاب ہو۔ ورنہ جس طرح اللہ تعالیٰ جو فرماتا ہے کہ یہ ایک امتحان ہے تمہارے لیے، اس امتحان میں فیل ہو جاؤ گے۔ تو اس کے بعد آن صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کی جو شروعات ہیں سب کی وہاں پہ نسائے کرنے کے بعد فرمایا کہ جب شادی کے بعد میاں بیوی اکٹھے ہوتے ہیں تو اس وقت یہ دعا پڑھا کرو کہ اللہم جنبن الشیطان و جنب الشیطان ما رزقتنا، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی شیطان سے بچا اور ہماری اولاد کو بھی شیطان سے بچا۔ تاں صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو یہ دعا پڑے گا اس کی اولاد مس شیطان سے پاک ہوگی۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اولاد کے لیے یہ دعا ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نیک اور صالح اور تندرست اولاد عطا فرما۔ صرف اولاد کی دعا کرنا خطرناک ہے، کیونکہ ہم نے اپنی زندگیوں میں دیکھا ہے کہ بعض کا اولاد ہو جاتی ہے، لوگ بیٹا مانگتے ہیں بیٹی مانگتے ہیں، لیکن بعد میں ایسے بھی واقعات دیکھنے میں آئے ہیں کہ کہتے ہیں کہ کاش کہ تو پیدا ہی نہ ہوتا۔ تو اس لیے ہوتا ہے کہ انہوں نے یہ دعائیں نہیں کی ہوتی، انہوں نے تقویٰ کی راہوں پر چلتے ہوئے تربیت کی طرف توجہ نہیں کی ہوتی، تو اس لیے وہ جو امتحان ہے جو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ تمہارے لیے آزمائش ہے، اس آزمائش میں فیل ہو گئے۔
तो फिर इसके बाद जो दौराने हमल जो तरबियत का एक सिलसिला शुरू होता है कि बच्चा जब पेट में होता है जिस तरह के माँ के ख्यालात होते हैं, माँ जिस तरह की किताबें पढ़ती है, जिस तरह के अच्छे या बुरे प्रोग्राम देखेगी, जिस तरह के अच्छे या बुरे काम करेगी, खुदा के हुक्मों पर अमल करेगी या नाफरमानी करेगी, इसी तरह के ख्यालात लेकर बच्चा पैदा होगा। क्योंकि ये आजकल साइंसदान ये साबित करते हैं कि जब माँ के पेट में जो कुछ बच्चा सुनता है वो उसके दिमाग पे नक्श हो जाता है। फिर जब बच्चा पैदा होता है तो फौरन कान में, एक कान में अजान और दूसरे में तकबीर कहने का हुक्म है। कोई कह सकता है कि इस वक्त अजान कहने या तकबीर कहने का क्या मकसद है, लेकिन साइंसदान ये कहते हैं कि पैदाइश के बाद जो भी बच्चे के कान में आवाज पड़े वो उसके दिमाग या लाशऊर में स्टोर हो जाती है और बाद में उसका इजहार होता है। दूसरी हिकमत ये है कि वालदैन को ये सबक होता है कि इस बच्चे की जो हमने तुम्हें इनाम दिया है इसकी तरबियत से गाफल ना होना, उसे खुदा का बंदा बनाने की कोशिश करना, ना कि एक दुम्बे की तरह उसको पालना और उसकी परवरिश करके उसको एक जानवर बना देना। हजरत खलीफतुल मसीह अव्वल रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं अपने बच्चों को भी कुरान शरीफ सुनाया करता हूं। आपको ये ना जाने क्या समझते हैं, क्योंकि इसका असर कुछ ना कुछ जरूर होता है। यानी बचपन में वो समझते हैं या नहीं समझते, उसका असर जरूर होता है। फरमाते हैं कि एक औरत बीमार थी, वो इस हालत मर्ज में जर्मन जुबान बोलती थी। लोग हैरान थे, मगर आखिर मालूम हुआ कि छोटी उम्र में किसी पादरी की जुबान से जर्मन जुबान का लेक्चर सुनती थी। इस निहानी असर की वजह से मर्ज में जर्मनी बोलती थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चला कि जब ये पैदा हुई थी उस वक्त इसकी जो नर्स थी वो जर्मन थी और जर्मन जुबान में इसको लोरियां दिया करती थी। तो वो उसके दिमाग में जो फिट था वो किसी, जब बीमार हुई तो वो दिमाग के हिस्से में जब वो उस पर असर हुआ तो वो जर्मन जुबान। तो ये बहरहाल ये हकीकत है कि फिर इसी तरह हजरत खलीफतुल मसीह अव्वल जिला तरह फरमाते हैं कि हमल के दौरान फरमाते हैं कि मेरी बीवी को जब मेरे लड़के महमूद का हमल हुआ तो मैंने इससे कहा, यानी अपनी बीवी से, कि तुम लिखा बहुत करो। मुद्दा इससे ये था कि तजर्बा करूं कि ये बच्चा लिखने का शौकीन होगा या नहीं। चुनाचे जिस वक्त महमूद अहमद के इंतकाल का जमाना करीब था, यानी छोटी उम्र में बहुत हो गए, हजूर फरमाते हैं कि मैंने एक कलम लिया और एक रुपया दोनों उसके सामने किए। उसने हर मरतबा कलम की तरफ हाथ बढ़ाया, यानी दो तीन मरतबा हुजूर फरमाते हैं कि मैंने उसके सामने रखा तो उसने हर दफा कलम की तरफ हाथ बढ़ाया। तो इससे साबित हुआ कि जो भी बच्चा जो पेट में सुनता है या उस पे असर करते हैं, और यह हकीकत है। इसीलिए कहा जाता है कि जब माँ हमला हो तो उस वक्त उसके ख्यालात पाक हों, अच्छे प्रोग्राम देखे, अच्छी किताबें पढ़े, कुरान पढ़े, अच्छी सोच रखे, ताकि जो बच्चा पैदा होने वाला है वो अच्छी सोच वाला और काबिल और नडार बच्चा पैदा हो। फिर हजरत मुस्लिम मौऊद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि यूरोप के एक आदमी के यहाँ एक दफ़ा हबशी बच्चा पैदा हुआ। उसके बाल और शक्ल हबशियों जैसी थी। इस पर उसने अपनी बीवी को कत्ल करने का इरादा किया कि एक डॉक्टर ने उसके घर में एक हबशी की तस्वीर देखी। वो हबशी कई साल से मर चुका था, इस पर शक भी नहीं हो सकता था
कि वो इस शख्स के बाप बाप दादा में से किसी का गुलाम था। डॉक्टर ने बताया कि ये औरत चूंकि तस्वीर को देखा करती थी, इसका असर इस तो ये देखें जो चीज उस बार बार वो सामने लगी हुई थी तस्वीर वो देखा करती थी, तो उसका असर भी बच्चे पे हुआ और उसी तरह का उसी शक्ल सूरत का बच्चा पैदा हुआ। फिर अल्लाह ताला कुरान करीम में सूरा तहरीम में आयत नंबर 7 में फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कु अनफुसकुम व अहलिकुम नारा, कि ए लोगो जो ईमान लाए हो अपने आप को और अपने अहलो अयाल को आग से बचाओ जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं, उस पर बहुत सख्त गिर कवि फरिश्ते मुसल्लत हैं वो अल्लाह की और इस बारे में जो वो उन्हें हुक्म दे नाफरमानी नहीं करते और वही करते हैं जो वो हुक्म दिए जाते हैं। अब इसमें भी अल्लाह ताला ने मोमिनों को ये फरमाया कि अपने आप को भी और अपनी अपने अहलो याल को भी आग से बचाओ। इसमें भी एक बड़ा सबक है कि तरबियत इस रंग में करो कि वो खुद भी तुम आग से बचो, खुदा ताला की नाराजगी से बचो और अपने अहलो याल को भी बचाओ। अदरवाइज अगर आप खुद बड़े मुत्तकी हैं, परहेजगार हैं, नमाजें पढ़ते हैं, अच्छे काम करते हैं, बच्चों की तरफ तवज्जो नहीं है, बच्चों को कहते हैं कि वो खुद ही नेक बन जाएंगे, तो ये उन पर जुल्म है, ये उनके साथ ज्यादती है। इसलिए अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अपने आप को भी और अपने अहलो याल को भी आग से बचाओ। ये घर के जो सरबराह की ड्यूटी है, वालदैन की ड्यूटी है कि वो अपने बच्चों की फिक्र करें कि वो मुआशरे का, दीन का और सोसाइटी का एक मुफीद वजूद बने और आखिरत में भी वो आग से बचें अगर वो खुदा ताला के फरमाबरदार बंदे बनकर जिंदगी गुजारेंगे। फिर असल में नेक औलाद जो है ये सदका जारिया है, मरने के बाद भी इंसान को उसकी तस्कीन होती है अगर औलाद जो है वो नेक काम करती है, और अगर औलाद बुरे कामों में पड़ी हुई है और बंदा फौत हो चुका है तो वो मरने वालदैन की रूह को तकलीफ होती है कि मेरे बच्चे क्या कर रहे हैं। आप अंदाजा करें कि अगर औलाद नेक नहीं है, उसकी सही तरबियत की तरफ तवज्जो नहीं दी, वालदैन ने बस अपना काम किया, दोनों सारा दिन काम पे रहते हैं, बच्चे इंटरनेट के रहमो करम पे रहते हैं, उनकी फिक्र नहीं है, तो इस दुनिया में भी वो उनसे और आखिरत में मरने के बाद भी अगर वो उन्होंने गलत काम शुरू कर दिए तो उस वक्त भी इंसान को तस्कीन नहीं मिलेगी, तकलीफ होगी। इसलिए ये बहुत भारी फर्क, वो उनकी ऐसी तरबियत करके जाएं कि जब वो मरने के बाद भी इंसान को की रूह तस्कीन में रहे। फिर मियां बीवी का अपना नमूना जो है वो बड़ा तरबियत में जरूरी है, कभी बच्चों के सामने झगड़ना नहीं चाहिए, घर में वालद या वालदा बच्चे से नाराज हो तो दूसरे फरीक को कभी भी बच्चे के सामने तरफदारी नहीं करनी चाहिए। ये बहुत बड़ा एक इफेक्ट होता है कि बच्चे अगर एक समझा रहा है तो दूसरा कहे नहीं इस तरह नहीं, बाद में आपस में एक दूसरे को कह लें, लेकिन बच्चों के सामने तरफदारी ना करें, बच्चों के साथ झूठ ना बोलें, जो वादा करें उसको पूरा करें। अगर बाहर से कोई बुलाने आता है तो अगर वालिद या वालदा उसे कह दे कि बाहर उसको कह दो कि वो घर में नहीं है, या फोन आए तो उसको कह जी अम्मी अबू से बात करवाओ, तो उसको कह दे उनको कहें घर में नहीं है, तो गोया बच्चे को आप ने इस रंग में तरबियत कर दी है कि उसको बता दिया है कि झूठ बोलना जो है वो जायज है, तो ये एक कत्ल करने वाली बात है बच्चों को तो इस तरह का नमूना देकर। तो आप कैसे बच्चे को कह सकते हैं कि झूठ ना बोलो जबकि खुद आपने कह दिया कि उनको कह दो कि वो घर में नहीं है जबकि आप घर में बैठे हुए। फिर अगर कोई इंसान सिगरेट पीता है या कोई नशा करता है वो कैसे अपने बच्चों को कह सकता है कि सिगरेट ना पियो या ये काम ना करो, क्योंकि वो तो बच्चे देख रहे हैं खुद ये काम इस काम में मुलव्वस है। तो अपना नमूना जो है वो बहुत जरूरी है कि अपने अमल से लोगों को, मुझे एक दोस्त है वो कहते हैं कि मैं
जब इंग्लैंड आया उस वक्त उनकी उम्र थोड़ी नौजवान थे, तो कहते हैं कि मेरे अब्बा मुझे एयरपोर्ट छोड़ने आए तो सिगरेट पी रहे थे, तो मुझे कहते हैं बेटा वहां जाके सिगरेट और शराब ना पीना। तो इमीडिएटली वो सिगरेट बुझा के कहते हैं कि आप सोचते होंगे कि अब्बा खुद सिगरेट पी रहा है और मुझे कह रहा है सिगरेट ना पी रहा, कहते हैं ये मेरी आखिरी सिगरेट है, आज के मैं सिगरेट नहीं पीऊंगा आज के बाद। तो कहते हैं कि मेरे दिल पे इतना असर हुआ कि मैंने यहाँ आके उस बात पे बड़ी सख्ती से अमल किया और ना मैंने शराब पी ना मैंने सिगरेट पी। तो ये अमली नमूना है जो सामने बच्चों की तरबियत पे असर करता है। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ, घरों में भी नमाजें पढ़ा करो। अब जब आजकल तो वैसे ही मैं समझता हूँ कि खुदा तआला मोमिन तो हर वक्त हर चीज से एक पॉजिटिव चीज लेता है, तो ये लॉकडाउन की वजह से घरों में बाजमात नमाजें हो रही हैं, और मैं समझता हूँ कि ये तरबियत का बहुत बड़ा अल्लाह ताला ने जरिया हमें दे दिया कि घरों में बच्चों को पता चले कि नमाजें कैसी होती हैं, किस तरह पढ़ते हैं। लेकिन ये जो हुक्म है ये है कि हाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते हैं और नवाफल घर में अदा किया करते थे और फर्ज जो है मस्जिद में जाकर अदा किया करते थे। तो ये खास तौर पे घरों में बीवियों का या माओ का काम है कि वो बच्चों को इस तरफ लगाएं। और आजकल तो बहरहाल जो घर के कवाम हैं मर्द हजरात हैं उनको बाजमात पांच नमाजों का इंतजाम करना चाहिए। फिर हजूर ने पिछले खुतबे में ये फरमाया कि जो दरस जारी थे उनको भी जारी रखना चाहिए, जो बहुत लंबे दरस नहीं होने चाहिए, छोटे छोटे दरस हों, एक हदीस पढ़ दी, कुरान का कुछ हिस्सा पढ़ दिया, लेकिन इससे एक इंसान को कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरबियत का जमाना बताया है ये पैदाइश के बाद अजान के बाद 7 साल 10 साल तक फरमाया कि उनको नमाज की आदत डालो। इसका मतलब ये हुआ कि वो 4 साल से 7 साल तक कम से कम कुरान पढ़ गया है, उसने नमाज सीख ली, कुरान करीम के कुछ पोर्शन सीख लिए, 7 साल के बाद उसको हुक्म दिया कि उसको को नमाज पढ़े। और ये 3 साल का जमाना उसको बगैर किसी सख्ती के उनको अमल से साथ लगा के प्यार से उनको नमाज का आदि बना दिया। फिर 10 से 12 साल का जमाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि ये वो जमाना है कि अगर बच्चा सुस्ती करता है नमाज पढ़ने में तो उस पर मुनासिब सी सख्ती कर लो, लेकिन इसका ये हरगिज मतलब नहीं कि उसको मार मार के बेहोश कर दो। मुनासिब तरीक पर सख्ती करो, उसको पता हो कि हाँ मैंने कुछ गलत काम किया है। हजरत मुस्लिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमारी ये तरबियत थी कि एक दफ़ा मैं जुमे पे जाने लगा, बच्चा था तो 13-14 साल उम्र थी, तो मस्जिद में किसी ने बताया कि मस्जिद फुल हो चुकी है, जुमे पे जगह नहीं है, तो मैंने घर पे आके पढ़ ली। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की तबीयत ठीक नहीं थी, वो अभी नहीं गए, तो जब हजूर ने देखा कि महमूद घर पे है तो बड़ी एक नाराजगी के इजहार में पूछा कि हम नमाज जुमे पे नहीं गए मस्जिद में। वो कहते हैं मैंने अर्ज किया कि हजूर वो तो मस्जिद में जगह नहीं थी। मसीह अलैहिस्सलाम खामोश हो गए, और जब मौलवी अब्दुल करीम साहब हजूर को जुमे के बाद मिलने के लिए आए तो पहला सवाल ही ये किया कि मौलवी साहब क्या बहुत लोग थे मस्जिद में? तो मुस्लिम फरमाते हैं कि मैं डर गया कि पता नहीं मैं तो गया नहीं, किसी ने मुझे रस्ते में बताया और मैं वापस आ गया, वहां पता नहीं क्या होगा। तो उन्होंने कहा कि हाँ हजूर बहुत ज्यादा लोग थे, जगह नहीं थी। यानी बताने का मतलब ये है कि बचपन में ही एक नमाज या जुमा मिस हुआ तो वालिद को मसीह अलैहिस्सलाम को फिक्र हुई कि ये जुमा पढ़ने क्यों नहीं गया। हम में से कितने लोग हैं कि जो ये फिक्र रखते हैं कि वो जुमा पढ़ने नमाजों पे पाबंद हैं कि नहीं, जुमा पढ़ते हैं कि नहीं। आप बड़े हो गए हुए तो उनको तवज्जो दिलाना तो वालदैन का काम है कि नहीं। फिर हर चीज के बुरे और अच्छे उसका इस्तेमाल जो है बुरा और अच्छा होता है। मसलन चीजें अच्छी होती हैं लेकिन उसका इस्तेमाल उसको बुरा बना देता है और अच्छा बना देता है। मसलन नमाज है,
रोजा है, मतलब रोजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईद के दिन ना रखो, अगर रखोगे तो शैतान है, इसका मतलब उसका मौका और महल नहीं है। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां पे फरमाया कि रखो वहां रखो, जहां पे फरमाया नहीं रखो वहां नहीं रखो। तो इसी तरह इंटरनेट है, बहुत मुफीद चीज है, लेकिन इसका गलत इस्तेमाल जो है वो बाज लोगों को तबाही के गड्ढे में ले जाता है। ये मेरे पास पेन है, ये अच्छी चीज है, लेकिन इसका अच्छा इस्तेमाल जो है ये मेरे लिए नेमत है, इसका बुरा इस्तेमाल मेरे लिए लानत होगा। इससे मैं अच्छी चीजें भी लिख सकता हूँ, अच्छे काम भी कर सकता हूँ, इससे बुरे काम भी कर सकता हूँ, लेकिन ये पेन का कसूर नहीं है, ये मेरा कसूर है। इससे मैं किसी को जख्मी कर दूं तो ये मेरा कसूर है, ये इसका कसूर नहीं है। इसी तरह इंटरनेट जो है ये खुदा तआला की नेमत है, इसमें बेशुमार इल्म भरा हुआ है, लेकिन जो लोग इसका पॉजिटिव इस्तेमाल करते हैं वो नेमत है उनके लिए, लेकिन जो इसका नेगेटिव इस्तेमाल करते हैं, इसको इस पे गलत चीज़ें देखते हैं, इस पे गलत चीज़ें पोस्ट करते हैं, इस पे इससे वक्त ज़ाया करते हैं, फजूल चीज़ें देख के, गंदी चीज़ें देख के, या किसी तखरीबकारी में मुबतला होके, तो ये उसके लिए लानत है। इसलिए वालदैन को इस तरफ तवज्जो करनी चाहिए कि बच्चे जो हैं वो कितना टाइम इंटरनेट पे गुजारते हैं। रात को कोशिश करें, बचपन से ही उनको आदत डालें कि रात को हर बच्चे के पास फोन होता है वो अपने पेरेंट्स के कमरे में रख के जाएं, क्योंकि ये टेम्पटेशन होती है कि एक कशिश होती है कि रात को नींद नहीं आई तो चलें फोन पे गेमें खेलते रहें, गेमें खेलते खेलते आजकल जो जो लोग बैठे हुए हैं लोगों को बच्चों को ट्रैप करने के लिए, वो ऐसे तौर पे ट्रैप करते हैं कि इंसान सोच भी नहीं सकता। मुझे किसी ने बताया कि एक लड़का, उसका बेटा यूनिवर्सिटी में पढ़ता है, एक दफा रात को बैठे बैठे उसने इंटरनेट पे किसी ऐसे ही पॉपअप पे क्लिक कर दिया और आधे घंटे में पुलिस उनके दरवाजे पर थी, क्योंकि यहाँ पे कोई बंदा फलां जगह पे फलां वेबसाइट पे विजिट कर रहा है। तो जब उनको पूछा तो उनके जी मैं तो गलती से उधर चला गया था। समझदार बच्चा है, पढ़ा लिखा है, लेकिन उसको पुलिस पकड़ के ले गई, फिर उसको वापस बेल पे वापस लाना पड़ा। तो ये ऐसी अट्रैक्शंस होती हैं कि इंसान, बच्चा तो बच्चा है, बड़े इसमें फंस जाते हैं। तो इसलिए ये घर में ये उसूल होना चाहिए कि बच्चों के पास एक या दो घंटे वो इंटरनेट पे बैठे जो काम करना है, और एक कॉमन रूम में इंटरनेट या कंप्यूटर हो, अपने अपने कमरों में दरवाजे बंद करके जो पढ़ना है इंटरनेट पे वो खतरे से खाली नहीं है। बच्चे पे ट्रस्ट करना चाहिए, बच्चे हमारे बहुत अच्छे हैं, लेकिन ये जो बाज गेम्स आती हैं कि बस से करनी चाहिए, और ये बच्चों के जेहन में बैठा दें कि बच्चा अकेला है, अल्लाह ताला हमें देख रहा है। जब अल्लाह की मोहब्बत उसके बच्चों के दिल में डाल देंगे हम कि अल्लाह ताला बहुत प्यार करने वाला खुदा है, वो हमारी हिफाजत करता है, उसने मुझे जिंदगी दी है, उसने मुझे ये लैपटॉप दिया है, आईपैड दिया है, उसने मुझे सारा कुछ दिया है और आइंदा भी देगा, तो उसकी खुशी के लिए मैंने काम करना है। अगर वो नाराज होता है किसी बात से तो मैंने वो काम नहीं करना। अब वक्त जाया करने से अल्लाह ताला खुश तो नहीं होगा, फजूल प्रोग्राम देखने से अल्लाह ताला खुश तो नहीं होगा। मेरा काम है कि मैं, ये मेरा पढ़ने का टाइम है, मैं पढ़ूं, मेहनत करूं और मैं इलम हासिल करूं, क्योंकि आंसर समाया कि इलम हासिल करो हाँ तुम्हें चीन जाना पड़े, इलम हासिल करूं जिससे मैं दीन की खिदमत भी कर सकूं और कौम की खिदमत भी कर सकूं। इलम हासिल करना फर्ज है हर मुसलमान पे, और इस नज़रिए से करना हासिल करना है कि हमने कौम की खिदमत करनी है, ये हमारा फ़र्ज है। तो ये जो बच्चे के जेन में होगा कि अल्लाह ताला मुझे देख रहा है,
कोई भी नहीं, पेरेंट्स नहीं देख रहे, अल्लाह मुझे देख रहा है, वो मुझे प्यार करने वाला है, वो कहीं नाराज ना हो जाए। अल्लाह इस तरह नहीं डरना कि जिस तरह एक सांप और शेर से डरते हैं, अल्लाह का खौफ बच्चों के दिल में इस तरह नहीं डालना। अल्लाह से डरने का, तकवा इख्तियार करने का मतलब ये है कि अल्लाह की नाराजगी से डरना, कि मुझसे कोई ऐसी हरकत ना हो जाए कि अल्लाह ताला मेरा, अल्लाह मुझसे नाराज हो जाए। क्योंकि अल्लाह ताला अगर आपसे खुश है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फिर वो आपका दोस्त बन जाएगा, वली बन जाएगा। जो अल्लाह का वली बन जाता है तो उसके रिजक का समान के असबाब पैदा करना, उसकी खुशी के समान पैदा करना, उसकी गमों को दूर करना, वो फिर अल्लाह अपने जिम्मे ले लेता। और मुत्तकी जब बंदा इंसान बन जाता है तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ऐसे ऐसे रास्ते अल्लाह ताला उसके लिए निकालता है कि वो रिजक की फरावानी के और दराजी उम्र के कि बंदा सोच भी नहीं सकता। तो ये जब बच्चे के दिल में होगा कि हाँ मेरा अल्लाह, मेरा प्यारा अल्लाह, मोहब्बत करने वाला अल्लाह, मुझे देने वाला अल्लाह, वो मुझे देख रहा है, तो मैं क्यों वक्त ज़ाया करूँ, क्यों ना मैं खुदा के हुक्म के मुताबिक मेहनत करूं, ये मेरा मेहनत करने का टाइम है, ताकि मैं बड़ा होके कोई किसी की, किसी गरीब की मदद कर सकूं, किसी दुखी इंसान की का दुख दूर कर सकूं, जमात की खिदमत कर सकूं और जमात का और कौम का एक मुफीद वजूद बन सकूं। तो फिर माँ का खास तौर पे जिस तरह वो पेट से लेके, क्योंकि ज्यादातर बच्चा माँ के पास रहता है, उसका बहुत असर होता है। बाप दोनों को मिलके तरबियत करनी चाहिए, लेकिन माँ का बहरहाल एक असर होता है, एक रोल होता है। क्योंकि अगर माँ जो है वो कोऑपरेटिव या मुत्तकी नहीं है तो बाज का वालिद जितना मर्जी नेक हो, बच्चा जाया हो जाता है। मसलन की मिसाल है कि बाप नबी था लेकिन माँ जो है वो मुत्की रासबाज नहीं थी, तो बच्चे को ले डूबी। तो ये बच्चे पे रहम नहीं हुआ बल्कि बच्चे पे जुल्म हुआ है। तो वालिदैन जालिम नहीं होने चाहिए, उन पे रहम करना चाहिए, उसकी ऐसी तरबियत करें कि वो बाद में भी आपकी जो जो आपकी जायदाद है उसकी भी हिफाजत करें। वरना अगर आपने इस तरह लाडों में बगाड़ के बच्चा पाला, खलीफा उमर रज़ी अल्लाह ताला ने बयान फरमाते हैं कि एक दफ़ा एक बहुत ही नवाब आदमी था, उसका एक बेटा था, उसने नाजो नखरे से बच्चा पाला और बेबहा जायदाद छोड़ी। तो जब वो फौत हुआ तो एक दिन वो लड़का अपने नौकरों के साथ, वो उसने पकड़े हुए उसका हुक्का और इस तरह वो बाजार से जा रहा था, तो एक कपड़े की दुकान से गुजरा, तो कपड़ा जो बेचने वाला था वो बेच रहा था, और उसने जब कपड़े को उसको फाड़ा देने के लिए एक पीस लोगों को, किसी को गाहक को, उस चीज जो फाड़ने की आवाज जो आती है वो उसको बड़ी पसंद आ गई। वो अंदर गया, कहता है यार ये थान उतारो और इसको बस मेरे सामने इसको टुकड़े टुकड़े करते रहो, वो आवाज मुझे बड़ी अच्छी लगी। उसने कहा ठीक है, मुझे पैसे मिलने हैं, मुझे क्या। वो कहते हैं कि इसी तरह हर रोज आ जाता और सारे थान उतारता और इस तरह बैठ के वहां पे मतलब हुक्का पीता और जो भी, और इसी आवाज में, चिर की आवाज ने उसकी सारी दौलत जो है वो उस वहां पे जाया कर दी और आखिरकार वो कंगाल होके मर। तो अगर वो नेक बच्चा होता, उसकी तरबियत अच्छी होती, मुत्तकी होता, तो उसकी औलाद इस तरह उसकी जो कमाई थी जाया ना करती। जो वालदैन अपनी औलाद के लिए नेक नमूना पेश करते हैं, उनके लिए दुआएं करते हैं, उनकी दीनी तरबियत की फिक्र करते हैं, हलाल कमाई खिलाते हैं, झूठ से परहेज करते हैं, आपस में गाली गलौज नहीं करते, काल अल्लाह व काल रसूल पर अमल करने की पूरी कोशिश करते हैं, तो उनकी औलाद खुदा के फजल से इस दुनिया में भी आंखों की ठंडक बनती है और मरने के बाद भी उनकी तस्कीन का मुजब बनती है। जैसे कि हदीस में आया है कि जन्नत में जब बंदे का एक दर्जा बुलंद होगा तो बंदा पूछेगा कि ये किस वजह से हुआ, तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि तेरी औलाद तेरे लिए दुआएं कर रही है। गोया नेक औलाद सदका जारिया है, वो मरने के बाद भी इंसान के दर्जात बुलंद होते रहते हैं अगर नेक औलाद छोड़ गया। हजरत हमारे प्यारे इमाम अमीरुल मोमिनीन अल्लाह ताला मिसल अजीज की
वालदा मोहतरमा हजरत साहबजादी सैयदा नासरा बेगम साहबा फरमाती हैं कि हज़रत मुस्लिम मौऊद अपने वालद हज़रत मुस्लिम मौऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अंदाज़े तरबियत के मुतल्लिक़ फरमाती हैं कि मुझे अब्बा जान ने तैराकी, घोड़े की सवारी, निशानाबाजी भी सिखाई। पार्टीशन के वक्त रतन बाग की बात है कि हज़रत छोटी आपा बीमार होकर हस्पताल में दाखिल थी। उन दिनों हजूर खुद भी बीमार थे। डॉक्टर ने आपको पांव धोने से मना किया था, मगर आप वुजू में पांव धोते रहे और इस वजह से तकलीफ बढ़ गई। फिर बच्चियों को बतलाया कि मुझे डॉक्टर ने पांव धोने से मना किया था, मगर मैं इस ख्याल से धोता रहा कि कहीं तुमको पांव धोए बगैर वुजू की आदत ना पड़ जाए। बारीक चीजों से मतलब बारीक बीनी से औलाद की तरबियत फरमाई कि छोटी बच्चियां हैं, कहीं आपको तो नहीं पता कि क्या वजह है। मुझे तकलीफ थी, मुझे पता है तकलीफ बढ़ रही है, लेकिन आपकी तरबियत की खातिर मैंने पांव में धोता रहा ताकि हो जाती है। फिर एक मुसलमानों के अजीम बादशाह हुए हैं, बड़े दिलेर बादशाह सुल्तान टीपू का एक कौल है कि औरत को घरेलू सुकून और खुशी दो ताकि उसके वजूद से पैदा होने वाली नस्ल बहादुर और नडर हो, क्योंकि एक दुखी और मजलूम औरत के बतन से सिर्फ जालम और मुजरमाना जहनीयत रखने जहनीयत की चाहिए, वरना अगर औरत इस दौरान गंदे प्रोग्राम, फिल्में या ड्रामे इस तरह के देखने की आदि हो, झूठ चुगली और लड़ाई झगड़ा घर में रहता हो और फोन पे एक दूसरे की चुगलियां हो रही हैं, लड़ाई हो रही हैं किसी की, तो बच्चे बाज़ दफ़ा जहनी तौर पर मफलूज हो जाते हैं या गंदी जहनीत के मालिक पैदा होते हैं। और इस दौर में घरों में मर्दों को भी ये चाहिए कि उनका ख्याल रखें, उनकी सेहत का, उनकी तकलीफ अगर है तो खुद काम कर लें। हाँ, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहाँ तक इसीलिए ये सुन्नत कायम की कि घर में अपनी वाइफ की, अपनी बेगम की मदद किया करते थे, क्योंकि अगर बीवी बीमार है, हमला है, उस उठ नहीं पा रही, बंदा बाहर काम से आया, वो कहता है कि जी नहीं, मुझे फ्रिज से पानी निकाल के दो, मैं तो वैसे ऊपर से आई है बेचारी पानी देने के लिए, तो ये इस तरह की दुखी माहौल बना आप के नॉर्मल पैदा होंगे। बाद दफा डिसेबल बच्चे पैदा हो जाते हैं कि अगर घर में लड़ाई झगड़ा और इस तरह के माहौल हो तो बच्चे जो हैं वो काफी मुजरमाना जहन के पैदा होते हैं और उनके जहनों पे ये नक्श हो जाता है कि इसी तरह वो फिर आगे अपनी बीवियों पे जुल्म करने वाले होते हैं और इस तरह ये सिलसिला चलता चला जाता है। तो ये जो अल्लाह ताला ने या हमारे इस्लाम ने निकाह के मौके पर ये नसीहत फरमाई कि तकवा से काम लेना, जब भी तुम कोई काम करो, कोई बात करो, तो अल्लाह ताला से डरते हुए, अल्लाह की नाराजगी से डरते हुए ये सोचकर कि क्या ये काम करके अल्लाह ताला खुश होगा या नाराज होगा, अपने आप को इंसान खुद ही समझा लेता है। फिर बच्चों के लिबास का ख्याल रखना भी वालदैन का काम है, साफ सुथरा हो और महज़बाना लिबास हो और मुनासिब लिबास हो, ये ना हो कि लिबास ऐसा है जो बच्चा या बच्ची है उसका जिस्म नंगा हो रहा है। आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक दफ़ा हजरत अस्मा बिन्त अबू बकर को नसीहत फरमाते हुए फरमाया, उसने एक दफ़ा आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखा कि लिबास जो है वो कपड़ा बारीक है, तो आपने फरमाया कि जब बच्ची बालग हो जाए तो ऐसे बारीक कपड़े नहीं पहनने चाहिए जिसमें से जिस्म नजर आए। अब इसमें खुद माएँ जो हैं वो अगर इस तरह का लिबास पहनेगी कि इस तरह का बारीक कपड़ा कि वो जिस्म नज़र आ रहा है, तो फिर बच्चियों ने क्या सबक लेना है? या जितना मर्जी आप उनको कहेंगे कि इस तरह पहने, उनको कहेंगे मैंने तो अपनी वालदा को देखा या अहदेदारों को देखा। तो इसलिए ये नमूना बहुत ज़रूरी है। फिर
बच्चियों को स्कूलों में भी जहां तक हो सके मुमकिन हो सके जो लूज ढीला लिबास पहनना चाहिए, स्कार्फ लेने की आदत शुरू से ही होनी चाहिए, और खुसूसन वालदैन जो वाकफी ने नौ बच्चों के वालदैन हैं उनका तो अपना वक्फ होता है। असल में बच्चा जब अल्लाह देता है तो वालदैन की बहुत बड़ी जिम्मेदारी हो जाती है कि उन्होंने अपनी इसलाह करनी है। अगर वो अपनी इसलाह कर लेंगे तो बच्चे की इसलाह हो जाएगी, अगर अपनी नहीं करेंगे तो बच्चे की इसलाह नहीं हो सकती। इसी तरह बाद लोग जो बच्चे वाकफीन नौ के बच्चे वालदैन हैं उनको उन्होंने एक अहद किया हुआ है अल्लाह से, जिस तरह के हजरत मरियम ने अहद किया था और दुआएं की थी साथ कि अल्लाह जो कुछ मेरे पेट में है उसे तेरे सुपुर्द करती हूँ, उसे कबूल फरमा। इसलिए एक तो दुआएं किया करें अल्लाह ताला हमारे बच्चे का वक्फ कबूल फरमाए और उसे अपना बना ले, दूसरे वालदैन अपनी इसलाह की फिक्र और कोशिश और दुआ में लगे रहें तो तब इस नेमत का हक अदा करने वाले होंगे। क्योंकि ये अगर आप बाद लोग ये कहते हैं कि जी बच्चा अगर लिबास ठीक नहीं पहन रहा बिगड़ता जा रहा है उसको कोई परवाह नहीं है, तो कहते जी हजूर का ये हुक्म है कि इन बच्चों को वाकफी ने नौ बच्चों को कुछ नहीं कहना। बिल्कुल गलत बात है। कुछ नहीं कहने का मतलब क्या है कि वो बिगड़ते जा रहे हैं, गलत काम कर रहे हैं, खुदा तआला की नाफरमानियां कर रहे हैं, तो उनको समझाना है वालदैन का काम है, उनको वालदैन की ड्यूटी अल्लाह ताला ने लगाई है कि उनका उनको अदाब सिखाने हैं। अदरवाइज तो ये तो बिल्कुल एक नाशुक्री होगी कि खुदा ने हमें औलाद दी और ऑन टॉप ऑफ दैट उसको वक्फ करने की तौफीक दी तो हमने उसकी तरफ परवाही नहीं की, ना उनको कुरान की तरफ तवज्जो दिलाई, ना नमाजों की तरफ, और ना खलीफा वक्त के साथ उनको अटैच करने की कोशिश की। तो फिर किस तरह कह सकते हैं कि वो हमारे बच्चे जो हैं वो जमात के और कौम के और वालदैन के मुफीद वजूद बनेंगे। अभी टाइम शॉर्ट हो रहा है, मैं जल्दी ज़रा स्किप करता हूँ बाज़ हवाले। और फिर एक बात और है कि बच्चों को दूसरों की मदद की आदत डालें ताकि फजल इलाही पाएं। एक वाक्या आता है कि हजरत मौलवी शेर अली साहब को एक तालिब इलम ने दुआ की दरख्वास्त की कि वो पढ़ाई में कमज़ोर है और इम्तिहान करीब है, दुआ करें कि अल्लाह ताला उन्हें कामयाब करें। मौलवी साहब ने फरमाया कि वो दुआ भी करेंगे मगर तुम अपनी क्लास के किसी कमज़ोर तालिब इलम को एक पेपर की तैयारी करवा दो। तो उसने कहा कि क्लास में सबसे ज़्यादा कमज़ोर वही है। फरमाया फिर भी कोशिश करो कि किसी को तैयारी करवा दो, क्योंकि आ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो किसी की मदद करता है उसकी खुदा तआला मदद करता है। देखें इन बुजुर्गों के तरबियत के अंदाज, देखें कि बच्चा दुआ के लिए आया, दुआ भी करूंगा किसी तो, लेकिन इस रंग में आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इरशाद की तरफ तवज्जो दिलाई कि ये आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो किसी की मदद करता है खुदा तआला उसकी मदद करता है। तो इस तरह इस तालिब इल्म ने अमल किया, उसने एक बच्चे को तैयारी करवाई जितनी करवा सकता था और मौलवी साहब ने दुआ की तो अल्लाह ताला के फजल से वो बच्चा अच्छे नंबरों में कामयाब हो गया। इसलिए ये गुर भी बच्चों को सिखाना चाहिए कि किसी की मदद करना जिस तरह भी पढ़ाई के लिहाज से, जब बड़े हों माली लिहाज से, किसी की फिजिकल मदद करना जिस तरह भी है मदद करोगे तो खुदा ताला तुम्हारी मदद करेगा। एक मोमन की हमेशा ये ख्वाहिश होती है कि किस तरह वो अपने ऐसा काम करे जो खुदा की रजा और फजलों का मूजब हो। किसी भी खुदा के हुक्म पर अमल करना इंसान के अपने फायदे के लिए होता है और नाफरमानी करना नुकसान का मूजब होता है। फिर दीनी तालीम के सिलसिले में हज़रत मुस्लिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अब्बासी खानदान इसीलिए तबाह हुआ कि उन बादशाहों की औलाद को इस्लाम से इतना भी ताल्लुक न था जितना यूरोप के दहरियों को इस्लाम से है, ईसाइत से है। मैं दोबारा पढ़ता हूँ, अब्बासी खानदान इसीलिए तबाह हुआ कि इन बादशाहों की औलाद को इस्लाम से इतना भी ताल्लुक ना था जितना यूरोप के दहरियों को ईसाइत से। उनके दरबारों में इस्लाम पर हंसी और तमस्कर किया जाता था और अगर उसके खिलाफ कोई बोलता तो उसे बद तहजीब और गुस्ताख करार देकर दरबार से निकाल दिया जाता।
ये इसी बात का नतीजा था कि बादशाहों ने ऐसी औरतों से शादियां की जो इस्लाम से नावाकिफ थीं। अब अंदाजा करें कि अगर हम बहुत पढ़ा लिया, ट्यूशनें पढ़ा ली, हमने पीएचडी करवा ली, बच्चे को दीन से उनसे नावाकिफ रहे तो भाई ये हाल होता है। बाद दफा शादियां इंसान आउट ऑफ जमात करने की कोशिश करते हैं बाद नौजवान, तो फिर ये नतीजा निकलता है कि बच्चे जो हैं वो बेदीन हो जाते हैं और उनकी सारी की सारी जिंदगी की जो पूंजी है, यही तो एक इन्वेस्टमेंट है इंसान की, तो वो जाया हो जाती है और बाद में फिर इतना पछताते हैं कि फिर वक्त हाथ नहीं आता। इसलिए इससे नतीजा निकाल सकते हैं कि दीनी तालीम कितनी जरूरी है। कुरान करीम, हदीस के अलावा कुतुब हज़रत मसीह अलैहि सलाम का मतालिया इंतहाई जरूरी है, जो कि कुरान की तफसीर है। इसके बगैर हम जी नहीं सकते। इसलिए बच्चों को खा एक सफा रोज का उनको कहें कि पढ़ें और पढ़कर सोएं, ताकि उनको ये चस्का पड़ा रहे और इससे फायदा उठाते रहें। हज़रत मुस्लिम मौऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि दूसरी बात जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है वो ये है कि रात को सोने से पहले दुआ की आदत डाली जाए बच्चों को और अपनी खुद भी, क्योंकि जिक्र इलाही के बगैर सोना जायज ही नहीं। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिला नागा आयतुल कुर्सी और तीनों कुल पढ़कर अपने बदन पर फूंका करते थे। जिस बात को हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिला नागा करें वो सुन्नत कहलाती है, तो इस पे अमल करना चाहिए। इससे रात को कोई, इसीलिए कहते हैं कि रात को कोई मुसल्ला इस्लाम की किताब रख लें पास, वो पढ़ते पढ़ते सो जाएं, क्योंकि हज़रत मुस्लिम मौऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जो शख्स, जिस शख्स पर खुदा ताला के फरिश्ते नाजल होते हैं, जो उसने किताब लिखी हो, जब तक वो पढ़ता रहता है इंसान, उस पर भी फरिश्ते नाजल होते रहते हैं। तो इसलिए आखिर पे ये जो मसीह अलैहिस्सलाम ने मुस्लिम मौऊद ने फरमाया कि दुआ पढ़ के आयतल कुर्सी और तीन कुल पढ़ के तो अपने जिस्म पर फूंकना चाहिए, ये सुन्नत है, इस पर भी अमल करना चाहिए। तो अभी टाइम 5 मिनट रहते हैं, अगर मुझे टाइम कुछ दे दें तो ठीक है, वरना फिर कभी मौका मिले तो काफ़ी सारी बातें करने वाली हैं। तो ले 5 मिनट मेरे पास ऑलरेडी हैं, उससे ज्यादा। अच्छा चलें, ठीक है, तो जिस तरह मैंने अर्ज किया खलीफा राबे रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि तरबियत औलाद करने में माँ और बाप दोनों का शरीक होना जरूरी है। फरमाते हैं कि लोग समझते हैं कि माँ का काम है तरबियत करे, वालिद इसमें दखल नहीं देते, वालिद साथ मिलकर मेहनत नहीं करते, माँ पर छोड़ देते हैं जिस तरह चाहे उनको पाले, उनका ख्याल रखे या ना रखे। वालिद तो सिर्फ कमाने में मसरूफ रहते हैं और समझते हैं कि हमने तो अपना फर्ज अदा कर दिया। कुरान करीम ने जो दुआ सिखाई है कि रब्बिर हम हुमा कमा रब्बा यानी सगीरा, क्या मेरे अल्लाह इन दोनों पर इस तरह रहम फरमा जिस तरह इन दोनों ने रहम के साथ मेरी परवरिश की है। यानी माँ बाप दोनों औलाद के लिए मेहनत करने में बराबर के शरीक हैं, इसलिए दोनों का लफ्ज है, बराबर के शरीक होने चाहिए और दोनों को अपनी जिम्मेदारियां अदा करनी चाहिए, मगर जिम्मेदारियां समझते हुए नहीं, बल्कि रहम के नतीजे में और शफकत के नतीजे में। फिर फरमाया ये भी हमें इस दुआ से हिकमत समझ आ गई कि सही तरबियत करने में माँ के अलावा बाप को बराबर का शरीक रहना चाहिए, और जहाँ माँ और बाप मिलकर औलाद से हुस्न सलूक कर रहे होंगे वहाँ तलाकें शाज के तौर पर वाकया होंगी और वह घर टूटता नहीं है। हजरत मुस्लिम मौऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं खुदा की कसम खाकर कह सकता हूँ कि नमाज बाजमात का पाबंद खा कितना ही बद अमाल क्यों ना हो गया हो, उसकी जरूर इसलाह हो सकती है और वो जाया नहीं होता। तो ये बड़ा मुस्लिम मौऊद ने हमें एक टिप दी है कि बच्चों को नमाज का आदि बना दें तो अल्लाह के फजल से कितने भी दूर चले गए हों तो वो वापस आ जाएंगे और अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाएगा। फिर मुस्लिम मौऊद रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरे नज़दीक उन माँ बाप से बढ़कर औलाद का कोई दुश्मन नहीं जो बच्चों को नमाज बाजमात अदा करने की आदत नहीं डालते।
फिर फरमाते हैं कि बड़ा आदमी अगर खुद बाजमात नमाज नहीं पढ़ता तो वो तो मुनाफिक है, मगर वो लोग जो अपने बच्चों को नमाज बाजमात अदा करने की आदत नहीं डालते वो उनके खूनी और कातिल हैं। अगर माँ बाप बच्चों को नमाज बाजमात की आदत डालें तो कभी उन पर ऐसा वक्त नहीं आ सकता कि ये कहा जा सके उनकी इस्लाह नामुमकिन है और नाकाबले इलाज है। फिर हज़रत मसीह आखिर पे हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम का एक हवाला पढ़ के ख़त्म करता हूँ। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि बाद लोगों का ये भी ख्याल होता है कि औलाद के लिए कुछ माल छोड़ना चाहिए। मुझे हैरत आती है कि माल छोड़ने का तो उनको ख्याल आता है मगर ये ख्याल उनको नहीं आता कि उन इसका फिक्र करें कि औलाद साले हो ताले ना हो, मगर ये वहम भी नहीं आता और ना उसकी परवाह की जाती है। बाज़कात ऐसे लोग औलाद के लिए माल जमा करते हैं और औलाद की सलाहियत की फिक्र और परवाह, बाज़ ऐसे लोग जो ये औलाद की ख्वाहिश करते हैं औलाद के लिए माल जमा करते हैं और औलाद की सलाहियत की फिक्र और परवाह नहीं करते, वो अपनी ज़िंदगी ही में औलाद के हाथों नालां होते हैं और उसकी बाद अतवारियों से मुश्किलात में पड़ जाते हैं और वो माल जो उन्होंने खुदा जाने किन किन हीलों और तरीकों से जमा किया था आखिर बदकारी और शराबखोरी में सरफ होता है और वो औलाद ऐसे माँ बाप के लिए शरारत और बदमाशी की वारिस होती है। औलाद का इब्तला भी बहुत बड़ा इब्तला है, अगर औलाद साले हो तो फिर किस बात की परवाह हो सकती है। खुदा खुद फरमाता है वाह वाह यतवल्लस सालहीन, यानी अल्लाह ताला आप सालहीन का मतवली और मतकफल हो जाता है। अगर बदबख्त है तो खा लाखों रुपया उसके लिए छोड़ जाओ, वो बदकारियों में तबाह करके फिर कलाश हो जाएगी और इन मसायब मुश्किलात में पड़ेगी जो उनके लिए लाजमी हैं। जो शख्स अपनी राय को खुदा की राय और मंशा से मुत्तफिक करता है वो औलाद की तरफ से मुतमिन हो जाता है और वो इसी तरह पर है कि उसकी सलाहियत के लिए कोशिश करे और दुआएं करे। इस सूरत में खुद अल्लाह ताला उसका तकफल करेगा और अगर बदचलन है तो जाए जहन्नम में, इसकी परवाह तक ना करे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का एक कौल है कि मैं बच्चा था, जवान हुआ, अब बूढ़ा हो गया हूँ, मैंने मुत्की को कभी ऐसी हालत में नहीं देखा कि उसे रिज्क की मार हो और ना उसकी औलाद को टुकड़े मांगते देखा। अल्लाह ताला तो कई पुश्तों तक रियायत करता है। आप देखें कि औलाद के लिए इंसान क्या चाहता है, रिज्क और रिज्क की फरावानी हो, तो ये इसमें आ जाता है कि अगर मुत्की है तो फिर उसको रिज्क की कोई परवाह नहीं होगी, यानी इनकम की। फरमाते हैं हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम बस खुद नेक बनो और अपनी औलाद के लिए एक उम्दा नमूना नेकी और तकवा का हो जाओ और उसको मुत्की दीनदार बनाने के लिए सही और दुआ करो। जिस कदर कोशिश तुम उसके लिए माल जमा करने की करते हो इस कदर कोशिश इस समर में करो। खूब याद रखो कि जब तक खुदा ताला से रिश्ता ना हो, सच्चा ताल्लुक उसके साथ ना हो जाए, कोई चीज नफा नहीं दे सकती। यहूदियों को देखो कि क्या वो पैगंबरों की औलाद नहीं, यही वो कौम है जो इस पर नाज किया करती थी और कहा करती थी नहनो अबनाउल्लाह व अहिब्बाउहु, हम अल्लाह ताला के फर्जंद और उसके महबूब हैं, मगर जब उन्होंने खुदा ताला से रिश्ता तोड़ दिया और दुनिया ही दुनिया को मुकद्दम कर लिया तो क्या नतीजा हुआ। खुदा ताला ने उसे सुअर और बंदर कहा और अब जो हालत उनकी मालो दौलत होते हुए भी है वो किसी से पोशीदा नहीं। बस वो काम करो जो औलाद के लिए बेहतरीन नमूना और सबक हो और उसके लिए जरूरी है कि सबसे अव्वल खुद अपनी इसलाह करो। अगर तुम आला दर्जा के मुतकी हो और परहेजगार बन जाओगे और खुदा तला को राजी कर लोगे तो यकीन किया जाता है कि अल्लाह तला तुम्हारी औलाद के साथ भी अच्छा मामला करेगा। कुरान शरीफ में खिजर अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा दर्ज है कि उन दोनों ने मिलकर एक दीवार को बना दिया।
जो यतीम बच्चों की थी वहां अल्लाह ताला फरमाता है वकाना अबूहुमा सालेहा, इनका वालिद साले था। ये जिक्र नहीं किया कि वो कैसे थे। बस इस मकसद को हासिल करो और औलाद के लिए हमेशा उसकी नेकी की ख्वाहिश करो, और अगर वो दीन और दयानत से बाहर चले जाएं फिर क्या। इस किस्म के अमूर अक्सर लोगों को पेश आ जाते हैं, बददयानती खात तजारत के जरिए हो या रिश्वत के जरिए हो या ज़रात के जरिए, जिसमें हकूक शुराका का को तलब किया जाता है। इसकी वजह यही है कि मेरी समझ में आती है कि औलाद के लिए ख्वाहिश होती है। आखिर पे हजूर फरमाते हैं कि इसकी वजह यही मेरी समझ में आती है कि औलाद के लिए ख्वाहिश होती है, क्योंकि बाज़ औक़ात साहिब जायदाद लोगों को ये कहते सुना है कि कोई औलाद हो जाए जो इस जायदाद की वारिस हो, ताकि गैरों के हाथ में ना चली जाए, मगर वो नहीं जानते कि जब मर गए तो शुराका कौन और औलाद कौन, सब ही तेरे लिए तो गैर हैं। औलाद के लिए अगर ख्वाहिश हो इस गर्ज से हो कि वो खादम दीन हो। अल्लाह ताला हमें इन नसाए पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और औलाद जैसी बड़ी नेमत की कदर करते हुए, खुदा ताला का शुक्राना करते हुए, खुदा ताला के फजलों का क्या शुक्र अदा करते हुए, उसके एहसानों का शुक्र अदा करते हुए, हमें औलाद की तरबियत की तरफ जो हक है तरबियत का वो अदा करने की तौफीक अता फरमाए, और जो अपने आपस के झगड़ों को पीछे हट के इस आने वाली नस्ल को हमें जो आने वाले बात के जो मुफीद वजूद बनने के लिए हमें दुआ और कोशिश करनी है। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन। जज़ाकअल्लाह रवि साहब। एक क्वेश्चन आया है कि अगर बच्चा सही जगह यानी कि इस्लाम से दूर हो जाए तो उसको कैसे वापस लाया जा सकता है। बच्चा जो रास्ते से हट जाए उसको बुलाने का, पहले जो मैंने बताया है कि ये तरबियत जब वालदैन 10 से 12 साल या जो मैंने एक रास्ता बताया है कि पैदाइश से पहले से वो लोग जहाँ जब वहाँ पे सुस्ती करते हैं तो ये मामला आता है। बस जब 12 साल के बाद बच्चा हो गया, अगर वो स्लिप हो गया तो उसके लिए फिर वालदैन दुआई कर सकते हैं और समझा सकते हैं प्यार से, वहाँ पे सख्ती काम नहीं आती, सख्ती करेंगे तो और दूर चले जाएंगे। तो इसलिए उसका हल यही है कि उसको हुजूर को ख़त लिखे दुआ के लिए और ख़ुद दुआएं करें और अपने आप अपनी इसलाह कर लें कि आप देखें कि कहाँ कहाँ पर गलतियाँ हुई हैं, अल्लाह से माफ़ी मांगें तो अल्लाह ताला फजल करेगा और ज़रूर बच्चा वापस आएगा। लेकिन उसमें देखना यह है कि हमने अपनी कितनी इसलाह की है, कमजोरियां अपनी हैं तो अल्लाह ताला हमें माफ कर और अल्लाह के आगे गिने कि अल्लाह ताला मुझसे ये भी हमसे ये भी कुताही हुई, ये भी हुई, ये भी हुई, तो आप हमें माफ कर दे। हम जहाँ जहाँ चंदों में सुस्ती है, नमाजों में सुस्ती है, खिलाफत के साथ वाबस्तगी कम है, तो उन चीज़ों को देखें, अपने आप को टटोलें और दुआ करें, हुजूर को दुआ के लिए लिखें। इंशाल्लाह उम्मीद पे दुनिया कायम है और मुझे उम्मीद है कि अल्लाह के फजल से इन टिप्स पे अमल करेंगी तो अल्लाह के फजल से बच्चा वापस आएगा। जी जज़ाकअल्लाह रवि साहब। अब का शोबा तालीम की तरफ से अगर सवाल नहीं है तो मैं कुछ और कह सकता हूँ, अगर टाइम आपके पास है तो, अगर नहीं है तो फिर ठीक है। आपके पास है अभी 7 और मिनट और 2 सवाल भी हैं। ठीक है, सवाल कर लें, पहले सवाल कर लें। सर, अगला सवाल जो आया है वो है कि अपने बच्चों में अताअत का मियार कैसे बढ़ा सकते हैं। हम अपने बच्चों में अताअत का मियार बढ़ा सकते हैं कि हम खुद अताअत करें, अपना नमूना दें कि हम अपने बड़ों की इताअत, अपने बड़ों की खिलाफत की इताअत या अपने वालदैन की इताअत कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। अगर वो बहुत बड़े हो चुके हुए हैं तो ये है कि अपने अमल से उनको बताएं। अगर खुद इंसान अपने वालदैन का नाफरमान है, निज़ाम जमात के खिलाफ बातें करता है,
या खलीफा वक्त का जो हुक्म आता है उसको इग्नोर अच्छा कर लेंगे तो बच्चों पे असर पड़ता है। मैं ये नहीं कह रहा कि जिसका सवाल है वो ऐसे है, लेकिन मैं जनरल बात कर रहा हूँ कि इस तरह अपने आप को देखें कि कहीं हम में इताअत की कमी तो नहीं है। अगर वहां पे कमी है तो औलाद में कमी होगी। औलाद देखती है कि हमारे वालदैन कितनी इताअत करते हैं निज़ाम जमात की। और मैं ये बता दूं यहाँ पे कि निज़ाम जमात के खिलाफ अगर आपको किसी से किसी अहदेदार से शिकवा है तो औलाद के सामने कभी उसका इजहार ना करें। ये औलाद को कत्ल करने वाली और बागी करने वाली बात होती है। मुझ में गलती हो सकती है, मैं जैद में बकर में अगर किसी अहदेदार से शिकवा है तो वो उससे करें। औलाद के सामने जब शिकवे करेंगे तो औलाद कभी भी वो फर्मा बरदार नहीं होगी, आपकी भी नहीं फर्मा बरदार होगी और जमात की भी नहीं फर्मा बरदारी और वो फिर बागी हो जाएगी। इसलिए ये नुक्ता याद रखें कि कभी भी घरों में गिले शिकवे जो हैं बच्चों के सामने ना अपने बड़ों के गिले, वालदैन के, बहन भाइयों के, जो भी आपको शिकवे हैं, हाँ जमात के साथ हैं या बहन भाइयों के साथ हैं, वो एक नफरत फैलाने वाली बात होती है कि अगर आपको वालदैन के साथ शिकवा है, बहन भाइयों के साथ शिकवा है, अपने रिश्तेदारों के साथ, तो घर में बैठ के बच्चों के साथ सामने फोन पे या वैसे करने से वो फायदा कोई नहीं है। बच्चों को मुतनफर करने वाली बात है और फिर वो इताअत से बाहर वो देखेंगे कि हमारे वालदैन जिस तरह का हमारा रवैया है तो फिर वो भी इस तरह, जितनी आप लोग इताअत करेंगे अपने बड़ों की निज़ाम की उतनी आपके बच्चे करेंगे। और उसके लिए दुआ, बहरहाल दुआ सबसे बड़ा हथियार दुआ है। मसीह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मारना एक शिर्क है। तो जब भी कोई मुश्किल है आप अगर नमाजों में तहज्जुद पढ़ें, तहज्जुद में दुआएं करें, रो रो के दुआएं करें और इंशाअल्लाह के फजल से बच्चे जो हैं वो इताअत गुजार होंगे और फरमाबरदारी की तरफ उनका रुझान होगा। दुआ बहुत बड़ी चीज़ है, इसलिए दुआ की तरफ तवज्जो करें, सदका दें तो अल्लाह के फजल से बच्चे फरमाबरदार होंगे। अगला सवाल ये इसी के रिलेटेड आया है कि वो कौन सी मौसर दुआ पेरेंट्स को बच्चों को करनी चाहिए जिससे वो अपनी अपने आप को जो है हफाजत में रख सकते हैं और इस्लाम के करीब इस्लाम नाम देव के साथ मुंसलिक रख सकते हैं अपने आप को। वो अल्लाह ताला ने सिखा दी है, जो जो अभी तलावत सुनी है इन्होंने शुरू में, रबाना हबलाना मिन अज़वाजना वज़ुर्रियातना कुर्रत आयुन, ये दुआ पढ़ा करें, कसरत से पढ़ा करें और दुरूद शरीफ पढ़ा करें और इस्तग़फ़ार किया करें, ला हौल वला कुव्वता पढ़ा करें। इनसे जो है ना वो काफ़ी जो रब्बे कुल्लो शायन खादिमो का मसीह अलैहिस्सलाम फरमाया कि ये बड़ी काम की दुआ है, तो ये जो कुरानी दुआ है ये पढ़ें, रबाना हबलाना मिन अज़वाजना, और दूसरी दुरूद शरीफ पढ़ें, इस्तग़फ़ार पढ़ें, ला हौल वला कुव्वता पढ़ें और ये जो रब्बे कुल्लो शायन, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला फजल फरमाएगा जरूर। जज़ाकअल्लाह मरबी साहब, बहुत खूब। शबाज़ साहब और सवाल है? नहीं, जज़ाकअल्लाह नज़ीर साहब मरबी साहब, और तो कोई सवाल नहीं है क्या? तो इसमें अब मैं रबी साहब का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने अपना कीमती वक्त निकाल कर बाबा जमात को इस अपने मुख्तलिफ हवाला जात से औलाद की तरबियत के बारे में नसाए फरमाई। और मैं बाकी तमाम सुनने वालों का भी मशहूर हूं जिन्होंने शामिल होकर शोभा की हौसला अफजाई की और रबी साहब को अल्लाह ताला जजाय खैर अता फरमाए। और इसी तरह हमारे कल से 2 जून यानी कि अंग्रेज़ी में इंग्लिश में जो लेक्चर है उसमें बेनिफिट एंड डेंजर्स ऑफ सोशल मीडिया नसारो और चट साहब उस के मुकर्रर हैं। जज़ाकुमुल्लाह हसन रफी साहब, आप दुआ करा लें। जज़ाकअल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया, दुआ कर लें प्लीज।
आमीन आमीन। शुक्रिया, ठीक है।